दोस्तों, इस राजा के बेटे को ईश्वर ने इतना खूबसूरत बना दिया है कि जब यह लड़का कहीं घूमने के लिए जाता था तब सभी लड़कियां इसको देखने लगती थी। इसलिए ये लड़का अपने चेहरे को छुपाकर चलता था ताकि इसके चेहरे को कोई देख ना पाए। लेकिन दोस्तों, आओ आज इसके चेहरे को जल्दी से साफ करके देखते हैं आखिर इतना सुंदर राजकुमार कौन है। दोस्तों, ये लास्ट लेयर है, परंतु इसके चेहरे को देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान। दोस्तों, ये रहा इस लड़के का चेहरा। अगर यह सुंदर लगा हो तो इसके लिए एक लाइक